नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में स्वागत है। दोस्तों, जाने जुखाम, बुखार और खांसी को तुरंत सही करते हैं ये आयुर्वेदिक टिप्स। दोस्तों, आजकल तापमान में उतार चढ़ाव लगातार जारी है। दिन में धूप खिलने से तापमान बढ़ जाता है और रात में पारा कम होने से तापमान कम हो जाता है। ऐसे में थोड़ी असावधानी आपकी सेहत बिगाड़ सकती है। आयुर्वेद शास्त्र में इस समय को संधि काल कहा गया है। ऐसे मौसम में रोग अधिक शीघ्रता से शरीर पर हमला बोल देते हैं। खासकर अगर आपका शरीर कमजोर है तो लापरवाही काफी महंगी भी साबित हो सकती है। लेकिन संधि काल में बीमारियों से बचने के लिए आयुर्वेद में घर के छोटे छोटे नुस्खे बताए गए हैं, जो ऐसी परिस्थिति से निपटने के लिए बहुत ही अच्छे साबित हुए हैं। आयुर्वेद का अर्थ है लंबी आयु का रहस्य। आयुर्वेद में 75% रोगों को दूर करने के लिए घर के रहन सहन और जीवन शैली पर निर्भर करता है, जबकि 25% औषधियों से उपचार किया जाता है। सर्दियों में बुखार का हमला मनुष्य पर कभी भी हो सकता है। मौसम बदलना शुरू हुआ ही नहीं कि बुखार ने घेरा। मच्छरों का आक्रमण भी मलेरिया जैसे जानलेवा बुखार को आमंत्रित कर देता है। ऐसे में आवश्यकता होती है उचित इलाज और सही जानकारी की, जो घर में आसानी से उपलब्ध हो सकते हैं। डॉक्टरों का कहना है कि बदलते मौसम में सर्दी, खांसी व जुकाम जैसे रोग जल्दी पनपते हैं। इस मौसम में पौधों में फूल खिल रहे होते हैं, जिससे वातावरण में पोलन की अधिकता हो जाती है। इसके अलावा धूल अधिक होने से गला खराब हो जाता है, जो बाद में गंभीर रोग के रूप में पनप जाता है। दोस्तों, आइए जानते हैं सर्दी, खांसी और बुखार को दूर करने के घरेलू उपाय। नंबर 1 है सामान्य कोल्ड और खांसी के उपचार के लिए बहुत ही कारगर घरेलू उपाय है तुलसी। यह ठंडक के मौसम में लाभदायक है। तुलसी में काफी उपचारी गुण समाये होते हैं, जो जुकाम और फ्लू आदि से बचाव में कारगर है। तुलसी की पत्तियां चबाने से कोल्ड और फ्लू दूर रहता है। खांसी और जुकाम होने पर इसकी पत्तियां पीसकर पानी में मिलाएं और काढ़ा तैयार कर लें। इससे पीने से काफी राहत मिलती है। नंबर 2, सर्दी और जुकाम में अदरक बहुत फायदेमंद होता है। अदरक को महा औषधि कहा जाता है। इसमें विटामिन, प्रोटीन आदि मौजूद होते हैं। अगर किसी व्यक्ति को कफ वाली खांसी हो तो उसे रात को सोते समय दूध में अदरक उबालकर पिलाएं। अदरक की चाय पीने से जुकाम में फायदा होता है। इसके अलावा अदरक के रस को शहद के साथ मिलाकर पीने से भी आराम मिलता है। नंबर 3, जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और इसका काढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का ही होता है, जिसके लक्षण 1 हफ्ते या गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ से निजात मिलेगी। नंबर 4 है जुकाम और खांसी के इलाज के लिए यह बहुत अच्छा देसी इलाज है। 2 चुटकी हल्दी पाउडर, 2 चुटकी सौंठ, 2 चुटकी लौंग का पाउडर और 1 चुटकी बड़ी इलायची आधी चुटकी भर लेकर इन सबको 1 गिलास दूध में डालकर उबालें। इस दूध में मिश्री मिलाकर पीने से जुकाम ठीक हो जाता है। शुगर वाले मिश्री की जगह स्टीविया तुलसी का पाउडर मिलाकर प्रयोग करें। नंबर 5 है जुकाम और खांसी से बचाव के लिए हल्दी बहुत ही अच्छा उपाय है। यह बंद नाक और गले की खराश की समस्या को दूर करता है। जुकाम और खांसी होने पर 2 चम्मच हल्दी पाउडर को 1 गिलास दूध में मिलाकर सेवन करने से फायदा होता है। दूध में मिलाने से पहले दूध को गर्म कर लें। इससे बंद नाक और गले की खराश भी दूर हो जाएगी। सीने में होने वाली जलन से भी यह बचाता है। सटी नाक के इलाज के लिए भी हल्दी को जलाकर इसका धुआं लें। इससे नाक से पानी बहना तेज हो जाएगा और जल्दी ही आपको आराम मिलेगा। नंबर 6, इलायची न केवल बहुत अच्छा मसाला है, बल्कि यह सर्दी और जुकाम में भी बचाव करता है। जुकाम होने पर इलायची को पीसकर रुमाल पर लगाकर सूंघने से सर्दी, जुकाम और खांसी ठीक हो जाती हैं। इसके अलावा चाय में इलायची डालकर पीने से भी आराम मिलता है। दोस्तों, अगर आपको भी सर्दी, जुकाम और बुखार की समस्या है तो इन सभी उपाय को अपनाएं। इससे आपको काफी राहत मिलेगी। दोस्तों, मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज लाइक व कमेंट करें
और मेरी नई नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।